Notoki. Japan city launches pedestrian smartphone ban. टोक्यो के एक उपनगर ने बुधवार को जापान की दुनिया भर में देखी गई एक आदत पर पहला प्रतिबंध लगा दिया। पैदल चलने वालों को अपने फोन स्क्रीन से चिपक के रहते हैं, कभी कभी खतरनाक रूप से अपने आसपास के वातावरण से बेखबर होकर। यमातो शहर में रेलवे स्टेशन पर आने वाले आगंतुकों को नए प्रतिबंध की घोषणा करने वाले बैनर के साथ स्वागत किया जाता है, जो पड़ोसी की सार्वजनिक सड़कों, चौकों और पार्कों के आसपास सभी पैदल यात्री पर लागू होता है। 64 वर्षीय केंजी मोरी ने कहा, मैं अक्सर लोगों को चलते समय मोबाइल का इस्तेमाल करते देखती हूँ। वे अपने आसपास की चीजों पर ध्यान नहीं रखते। उन्होंने बताया, मोबाइल फोन का इस्तेमाल करना नशे की लत जैसा है। लोगों को लगता है कि वे अपने मोबाइल को देखना बंद नहीं कर सकते हैं और उन्हें हर समय दोस्तों के साथ जुड़ना पड़ता है। दोस्तों, मैंने अक्सर लोगों को चलते समय अपना फोन देखना और माना कि यह आदत खतरनाक है। मुझे नहीं लगता कि हमें इसे प्रतिबंधित करने के लिए किसी अध्यादेश की जरूरत है। आप इसे थोड़ा और अधिक सावधानी से रोक सकते हैं। धन्यवाद।